दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक असमिया कविता लेकर आई हूँ। ये कविता जानी मानी असमिया कवित्री कोरोबी देखा हजुलिका की है। मैं हिंदी अनुवाद सुना रही हूँ। कविता का शीर्षक है केश खुले ही रहने दो सैनी। केश खुले ही रहने दो याद सैनी, काल सर्प की तरह चारों ओर फैल जाए तुम्हारी मेघ वर्ण केश राशि, उसकी छाया में ढक जाए चांद तारे और सूर्य, केश न बांध हो जाते सैनी। अग्नि संभवा अपने नैनों में रखो प्रलय शिखा से बने तीर, तुम्हारे दोनों नैनों के अश्रु अग्निकण बनकर बरस जाए, खुले केशों से काल सर्प जैसी वेणी बांधना फिर कभी तुम, लेकिन अभी केश खुले ही रहने दो जाते सैनी। रूखे केश रक्त से धो यही तो है ना तुम्हारा प्रण, पांच जन्य की आवाज नहीं सुनाई दी है अभी, देव वैद्य भी नहीं बचा, हो सकता है कौरव सेना के संहार के लिए महाक्षण नहीं आया है अभी। पंचपति की अनाथ प्रिया केशों की छाया में मुंह छिपाकर कायर पांडवों के लज्जा ढकने के लिए कहो, धर्मपुत्र की नीति के अधीन पार्थ भी आज बृहन्नला के वेश में है, वीर विकोदर शायद भोग में लिप्त है, और मातृपुत्र उनका तो नाम ही ना लो, सुकुमार है वे, रक्त की बातों से ही सिहर गए होंगे। जाग्रसेनी किसी से सहायता की आशा ना करो, केशों के मेघ में तूफान आए मेघ गरजे और बिजली चमके, हस्तिनापुर का स्वर्ण महल धूल में मिल जाए, अब तुम्हारे प्राण की तृष्णा हम महसूस कर रहे हैं, ये क्षण है दुशासन के अंत का, बहुत सहा है दुख और अपमान हमने और तुमने, बहुत देखी है नीति के नाम पर अत्याचार की रीति, नदी अब उल्टी दिशा में बहने लगी है। जाग्रसेनी कौरव सेना का अट्टहास अब भी सुनाई दे रहा है, अंधे राजा की राजसभा में मौत का चौसर, कायर पुरुषों का पण बनकर हमने बहुत क्लेश सहा है और तुमने भी, अब उत्तर देने का समय है, खुले केशों को रक्त से धोने का आयोजन हम और तुम साथ ही रक्त से सजाएंगे और बांधेंगे, काल सर्प जैसी बेणी इस समय तुम अपने केश खुले ही रहने दो याद सेनी।